ਤਕਬੀਰ ਚੌਹਾਨ ਵੱਲੋਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਨਮਸਕਾਰ ਤੇ ਆਦਾਬ ਔਰ ਸਵੇਰ ਮਹਿਮਾਨ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਮਾਈਕਾ ਤੋਂ ਅਸ਼ਨਵੀ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਹਿੰਦੂ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਤੋਂ ਵਿਸ਼ਾਲ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਸ਼ੋਤਿਆਂ ਨੂੰ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਰਘਵੀਰ ਚੌਹਾਨ ਜੀ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮੱਚ ਅੱਜ ਦੁਬਾਰਾ ਮੈਂ ਮੌਕਾ ਦੇਣੇ ਦਾ ਇਨਵਾਈਟ ਕਰਨੇ ਦਾ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮੱਚ ਫॉर ਕਮਿੰਗ ਆਲਸੋ ਜੀ ਸਰ ਵਿਸ਼ਾਲ ਜੀ ਹਾਂਜੀ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸਰ ਥੈਂਕ ਯੂ ਵਾਂਸ ਅਗੇਨ ਫॉर ਹੈਵਿੰਗ ਮੀ ਔਨ ਥਿਸ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮੱਚ ਸਰ ਔਰ ਕਹਿ ਜੀ ਅਸ਼ਵਨੀ ਫਸਟ ਆਫ ਆਲ ਜੀ ਖੈਰ ਅਸੀਂ ਕਾਫੀ ਦੇਰ ਦੇ ਬਾਅਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਮੈਂ ਜੇ ਸਹੀ ਡੇਟ ਜਿਵੇਂ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਤੇ 13th ਮਾਰਚ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਟੀਵੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਪਹਿਲਾ ਸਾਡਾ ਪਹਿਲਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈਗਾ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਔਰ ਖੈਰ ਜੀ ਇੱਕ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਖੈਰ ਸਮੇਂ ਤੱਕ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਇੱਕ ਸੰਕਟ ਸੀਗਾ ਕਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਦਾ ਹਲੇ ਵੀ ਖੈਰ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਲੇਕਿਨ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫਿਰ ਵੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟਸ ਨੇ ਕਾਫੀ ਸਾਰੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਨੇ ਮਿਲ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਰਹਿ ਕੇ ਸੋਸ਼ਲ ਡਿਸਟੈਂਸਿੰਗ ਮੇਨਟੇਨ ਕਰਕੇ ਉਹਨੂੰ ਮਤਲਬ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮੇਨਟੇਨ ਕਰਕੇ ਉਸ ਇਸ ਵਕਤ ਅਸੀਂ ਮਿਲ ਕੇ ਸੰਭਾਲ ਲਿਆ ਕੁਝ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਅਸ਼ਨੀ ਬਾਰੇ ਸਰ 13 ਮਾਰਚ ਨੂੰ ਸਾਰੀ ਫਲਾਈਟਾਂ ਬੰਦ ਹੋ ਗਈ ਜੀ ਔਰ ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਹਮ ਸਭ ਘਰ ਮੇਂ ਥੇ ਜੀ ਬੜੇ ਕੁਝ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਏ ਜੀ ਹਰ ਪਰਿਵਾਰ ਕੇ ਅਲੱਗ ਮਤਲਬ ਇਸਕੇ ਮਾਇਨੇ ਅਲੱਗ ਹੋਣਗੇ ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਕਿਆ ਕਿਆ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਏ ਜੀ ਔਰ ਕੁਝ ਹੱਦ ਤੱਕ ਫਾਇਦੇ ਵੀ ਹੋ ਸੋਸਾਇਟੀ ਕੋ ਜੀ ਲੋਕ ਉਹ ਸਟ੍ਰੈਂਥ ਪਤਾ ਲੱਗੀ ਆਪਣੀ ਜੋ ਕੰਮ ਉਹ ਬਾਹਰ ਜਾ ਕੇ ਕਰਤੇ ਥੇ ਆਜ ਉਹ ਘਰ ਮੇਂ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਸਰਕਾਰ ਕੋ ਪਤਾ ਲਗਾ ਕਿ ਹਮ ਡਿਪੈਂਡ ਥੇ ਕਿਸੀ ਇੱਕ ਪਰਟੀਕੂਲਰ ਕੰਟਰੀ ਕੇ ਉੱਪਰ ਜੀ ਉਹ ਡਿਪੈਂਡੈਂਸੀ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਹਟਾਣੇ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਸਿਰਫ ਹਮਨੇ ਨਹੀਂ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਕੇ ਹਰ ਮੁਲਕ ਕੀ ਹਰ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀ ਜੀ ਹਮਾਰੇ ਯਹਾਂ ਪੇ ਪਹਿਲੇ ਮੈਨੂਫੈਕਚਰਿੰਗ ਨਹੀਂ ਹੋਤੀ ਜਬ ਮੈਨੂਫੈਕਚਰਿੰਗ ਵਗੈਰਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ ਜੀ ਲੋਕੋ ਨੇ ਥੋੜਾ ਸਾ ਯੋਗਾ ਕੀ ਤਰਫ ਜ਼ਿਆਦਾ ਧਿਆਨ ਦਿਆ ਜੀ ਭਗਵਾਨ ਕੀ ਤਰਫ ਜ਼ਿਆਦਾ ਧਿਆਨ ਦਿਆ ਆਪਣੀ ਤਰਫ ਧਿਆਨ ਦਿਆ ਅਰਦਾਸ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੀ ਆਪਣੀ ਤਰਫ ਧਿਆਨ ਦਿਆ ਜੀ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਨੇ ਕੇ ਲਈ ਦੂਸਰੇ ਕੀ ਮਦਦ ਕੀ ਜੀ ਜੋ ਆਪਣੀ ਰੋਜ਼ਮਰਰਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੇਂ ਲੋਕੋ ਸੇ ਕਈ ਕਈ ਮਹੀਨੇ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੀ ਥੀ ਜੀ ਤੋ ਵੋ ਸੋਸ਼ਲ ਡਿਸਟੈਂਸਿੰਗ ਕੇ ਦੌਰਾਨ ਸਭੀ ਪਰਿਵਾਰੋ ਨੇ ਆਪਸ ਮੇਂ ਚਾਹੇ ਵੀਡੀਓ ਕਾਨਫਰੈਂਸਿੰਗ ਕੇ ਥਰੂ ਬਾਤ ਕੀ ਜੀ ਚਾਹੇ ਕਿਸੀ ਨੇ ਫੋਨ ਕੇ ਉੱਪਰ ਬਾਤ ਕੀ ਜਾਂ ਫੇਸਬੁੱਕ ਕੇ ਥਰੂ ਵਟਸਐਪ ਕੇ ਥਰੂ ਬਾਤ ਕੀ ਜੀ ਤੋ ਸਭ ਲੋਕ ਜੁੜੇ ਰਹੇ ਜੀ ਪਜ਼ਲਸ ਖੇਲੀ ਗਈ ਫੇਸਬੁੱਕ ਪੇ ਵਟਸਐਪ ਪੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖੇਲੀ ਗਈ ਸ਼ੁਰੂ ਮੇਂ ਔਰ ਸਭ ਉਸ ਮੇਂ ਇਨਵੋਲਵ ਹੋਏ ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ ਅੱਛੇ ਹੋਏ ਲੋਕ ਜੀ ਮੈਂ ਕਹੂੰਗਾ ਜੀ ਸੋ ਬਹੁਤ ਸੇ ਅੱਛੀ ਚੀਜ਼ ਹੋਈ ਬਹੁਤ ਸੇ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਲਾਸਿਸ ਹੋਏ ਪਰ ਇੱਕ ਨਿਆ ਨਜ਼ਰੀਆ ਦਿਆ ਕਰੋਨਾ ਨੇ ਹਮ ਲੋਕੋਂ ਕੋ ਜੀ ਦੈਟਸ ਟਰੂ ਬਟ ਅਭੀ ਸੈਕੰਡ ਵੇਵ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਦੇਖਤੇ ਹੈ ਦੁਆ ਹੈ ਕਿ ਸਭ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਪਿਛਾ ਤੁਸੀਂ ਕੁਝ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਬਾਰੇ ਹਾਂਜੀ ਜਵਾਨ ਸਾਹਿਬ ਬਿਲਕੁਲ ਮੈਂ ਬਿਲਕੁਲ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਐਗਰੀ ਕਰਨਾ ਜੀ ਕਿ ਕਾਫੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨਹੀਂ ਜੋ ਨਹੀਂ ਪਹਿਲੇ ਹੋ ਰਹੀ ਸੀ ਉਹ ਹੋਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਹੈ ਜੀ ਬਟ ਜੋ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਰੂਰੀ ਇੱਕ ਬਾਤ ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹ ਰਹਾ ਹਾਂ ਕਿ ਜੋ ਹਾਲਾਤ ਹਮ ਲੋਕੋਂ ਨੇ ਜੀ ਕਰ ਦਿਏ ਥੇ ਫਰਮ ਲਾਸਟ ਇਅਰਸ ਐਂਡ ਇਅਰਸ ਐਂਡ ਇਅਰਸ ਜੀ वो एक रियलाइजेशन जो अभी करवाई है जी वेरी नाइस ये जो नेचर ने हमें वापस दिया है कि जो आपने किया ना एटलीस्ट वो वापस लो जी जी थोड़ा आपको ये चीज रियलाइज करो कि आप जो काम इतने अभी हम सारा दिन एसी में रह रहे हैं जी अब उन्होंने बंद कर दिया जी एसी में ये प्रॉब्लम आ सकती है जी जी तो कई चीजें हैं जिनके साथ हम रहना ऐसा यूज्ड टू हो गए थे जी जी बट अभी हम देखें तो हाँ उनके बिना भी चल सकती है लाइफ चल रही है और इतनी बिग डील नहीं थी जो हम बना के बैठ गए थे कि नहीं खैर बड़ी सी बात की जी खैर इन डिटेल में हम लोग बात बात करें काफी आज मैंने आपको रिक्वेस्ट की मैंने अश्विनी आपको भी और विशाल जी आपको निमंत्रण भी आप यहाँ पे पहुंचे तो मैंने काफी टीवी चैनल जो है जो काफी जो मीडिया जो है इसका मैं समझता हूँ कि बहुत ही ज्यादा इसकी जो है इम्पोर्टेंस है हमारी दुनिया में आजकल जो है काफी ज्यादा जो लोग देखते हैं और मेन यही था कि हर जगह जो है उन्होंने अपना काम खैर बड़ी अच्छी से निभाया उन्होंने फिगर्स बताते गए कि देखो इतने पेशेंट्स जो बने हैं इतने लोग जो हैं उनकी डेथ हुई तो ठीक होने के बारे में एक हल्का सा फुल्का बताया गया लेकिन आज हम लोग ये पॉजिटिव भी बात करें कि जैसे इन्होंने बताया कि हम क्या कोरोना जो है आज हमें मैसेज देके गया क्या संदेश देके गया अगर आप भी जो है इसके बारे में बात करना चाहते हैं आप स्टूडियो में कॉल कर सकते हो स्टूडियो में आप जो स्क्रीन पे जो नंबर आ रहा है उसमें आप फोन कर सकते हो हमें तो अश्विनी जी कोई भी काम जो है जब हमारे अक्सर कई बार क्या होता है कि अक्सर कब कोई भी हम काम करते हैं तो हर चीज जो है हमें एक संदेश भी देके जाती है जैसे उन्होंने बड़ा अच्छा बताया कि जैसे हम लोग एसी में थे तो आजकल ये कि जो डॉक्टर्स ने मतलब इवन बताया कि आप गर्म जो पानी पियो गर्म गरारे करो इवन कि मैं ये कहूँगा कि दादी माँ के जो नुस्खे जो थे वो एक बंद पड़े थे मतलब हमारे किचन के अंदर उसको बाहर निकाला गया हल्दी का डिटेल में बात करेंगे हम लोग प्रैक्टिकल बात करेंगे हल्दी के दूध के बारे में मतलब उसको उसके बारे में गरारे उसके बारे में काढ़ा जो बनाया जाता था तो ये जो बातें हैं बड़ी पुरानी जो पुरानी थी हमारे बुजुर्गों की या आयुर्वेद की मतलब तो
उसके बारे में भी हम बात करेंगे। वो चीजें सब थी जो एक इम्यूनिटी को जो स्ट्रॉन्ग करने वाली चीजें थी, है ना। तो आज डॉक्टर्स ने भी ये चीज डिक्लेयर कर दी कि अगर आप इससे कोरोना से फाइट करना चाहते हो तो पहले आपको अपने आपके साथ जो अपनी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा। आज हमें अपने खाने पर ध्यान देना पड़ेगा। अगर रश्मि आप मेरी बात से एग्री करोगे तो हम लोगों ने टॉप लेवल की कंट्री, मैं समझता हूँ कि यहाँ पे आज बैठे हुए हैं, बिल्कुल ठीक है। और टॉप मेडिकल लेवल पे अगर बात की जाए कि हमें जो हर चीज की जो मेडिकल की सुविधा जो है, हम यही इसलिए आए थे कि हम जो फॉरेन कंट्री में जाएंगे, फिर भी मैं किसी कंट्री का नाम नहीं लूंगा, फिर भी जो मैक्सिमम जो कंट्री, जो अच्छे अच्छे कंट्रीज हैं, उन्होंने भी हाथ खड़े कर दिए कोरोना में कि भाई हमारे हाथ खड़े हैं। तो क्या उन्होंने मेडिकल एडवांसमेंट जितनी ज्यादा हुई, उन्होंने हाथ खड़े किए, क्या अगर आज डॉक्टर जो है यहाँ पे खड़े हो गए कि इम्यूनिटी के बारे में कि मैं इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करना चाहिए, तो क्या अश्विन मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि क्या इन वायरसेस को अटैक होने के साथ साथ हम भी जिम्मेवार हैं? बिल्कुल है जी, हमारी फूड हैबिट्स हैं। वेरी नाइस। अगर हम आज जहाँ से शुरू हुआ चाइना की बात करें तो बिकॉज ऑफ फूड हैबिट्स, उसके जो खाने का कारण था जी, वही एक मेन कारण बताया जा रहा है जी, जी जी। और उसके साथ ही मैंने ये भी कहीं पढ़ा, मुझे ज्यादा नहीं पता, बट मैंने कहीं पढ़ा और कहीं देखा भी और बड़ा गूगल पे भी चेक किया जी, कि जो लोग मीट का सेवन ज्यादा कर रहे हैं उनका कोरोना देर में ठीक हो रहा है या नहीं हो रहा है, और जो लोग प्योर वेजिटेरियन है उनको ये कम टच कर रहा है, क्योंकि जो वायरस है उसका भी अपना एक भोजन होता है, अपना एक खाना होता है। तो कहीं ना कहीं जो मैंने जो न्यूज पढ़ी उसमें ये था कि भी जो उसका खाना है वो उसका खाना मीट है, सो अगर आप मीट खाते रहोगे तो ये आपके पास ज्यादा इफेक्ट करेगा। अगर आप उन दिनों में मीट छोड़ देते हो या मीट नहीं खा रहे हो उस मौके पे, या जो लोग मीट नहीं खाते उनको कम इफेक्ट करता है, देर में इफेक्ट करता है। और इम्यूनिटी यस बड़ी जरूरी है, इसी से आप देखें वर्ल्ड वाइड आज मेरे ख्याल से कोई ऐसा देश नहीं है जो योगा से अछूता है, चाहे तरीके थोड़े बदल गए हैं बट बात हुई है सांस लेना, आप सांस लें सांस छोड़ें, ऑक्सीजन को इनहेल करें मैक्सिमम, साफ ऑक्सीजन लें, सुबह उठें, सैर करें, इवनिंग वॉक डॉक्टर भी बताते थे बट आप वो और योगा पे थोड़ा स्ट्रेस देते हैं, ज्यादा समय तक आप अपनी सांसों का इस्तेमाल करें, बॉडी की इम्यूनिटी को बढ़ाने की कोशिश करें। घर का खाना शुरू हो गया जी सारा, बाहर का बंद हो गया, पहले क्या होता था शाम हुई बच्चे कहते थे जी हम जा रहे हैं आज, तो यू कैन यू आपके पास कंट्रोल नहीं है उनको रोकने का, जिन बच्चों की झुकना पड़ जाता था माँ बाप को, या कई बार होता है कि आदमी कहता है कि चलो मैं बाहर जा रहा हूँ, या वाइफ कहते आज हम जा रहे हैं जी हमारी किटी है यार, तो सब चीजें बंद हो गई, तो बाहर का खाना बंद हुआ, इकट्ठे बैठ के खाना शुरू हुआ, पौष्टिक खाना शुरू हुआ, हेल्दी खाना शुरू हुआ, और घर में बना हुआ खाना ऑब्वियस है कॉस्ट इफेक्टिव भी रहा, हेल्दी भी रहा, तो इससे लोगों ने इम्यूनिटी भी स्ट्रांग की अपनी। और कोई डाउट नहीं अच्छी जिंदगी के लिए इम्यूनिटी आपकी बॉडी की बहुत जरूरी है, बहुत जीव जाली। हाँ जी, वो जैसे आप कह रहे हो जिस कंट्री की आप बात कर रहे हो या कुछ बताना चाह रहे हो, उसमें देखो जो गवर्नमेंट्स हैं कंट्री की ना, वो तो उनका तो एक मैसेज है, वो तो आपको बता सकते हैं ना कि ये चीज़ें आपको करनी चाहिए ये नहीं। ये एज ए ह्यूमन बींग आपकी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी भी बनती है कि आप उस चीज को खुद ही फॉलो करो। जी जी जी। यहाँ देखो आप तो जाए ना, हमारी खुद भी ड्यूटी बनती है। हाँ नहीं, उन्होंने तो बता दिया ये चीजें हमें, ये प्रिकॉशंस है ये हमें लेना है, लेकिन उसमें क्या है कि वो हर बार फोर्सफुली आपको कहना पड़ रहा है उनको कि नहीं ऐसा नहीं करो ऐसा नहीं करो। ये खुद ही हम एक तरह से जो चीज हम ठीक होनी चाहिए थी जी जी, हम उसमें एक योगदान दे रहे हैं कि वो और बढ़ रही है। जी जी। मैं ना एक्चुअली अपना बड़ी अच्छी इंटरेस्टिंग सी बात है, अगर आप एग्री करते मेरी बात के साथ विशाल जी, और मैं फिर जब मैंने ये बात सुनी और उसको पहले मैं फिर और डीपली रिसर्च करना शुरू किया, क्योंकि हमारा एक जो है हमारी ड्यूटी बन जाती है कि कोई भी हम लोगों ने बात अगर करनी है तो उसको पहले डीपली उसको देखा जाए। तो पहले तो मैं कजन का नाम नहीं बताऊंगा, लेकिन मैं ये नहीं कहता कि आप भी ऐसा करो, लेकिन ये ऐसी घटना घटी मतलब जलंधर में मेरे कजन के साथ। तो हुआ क्या, फर्स्ट ऑफ ऑल मैं किसी मेडिकल डॉक्टर के अगेंस्ट या किसी दवाई के अगेंस्ट नहीं हूँ, लेकिन मैं जैसे आपने कहा कि घर का खाना खाना शुरू हो गया, इवन अपने बेटे की बात बताऊँ तो वो जब घर में खाना बनता था तो उसने खुद भी कुकिंग शुरू की, कहते यार ये तो घर का खाना तो बहुत स्वाद बन रहा है। अच्छा घर का खाना खाते खाते उसका वेट अपने आप ही लूज होना शुरू हो गया। तो उससे मेरे कहने का मतलब काफ़ी ज़्यादा, जैसे आपने बताया कि हम लोगों ने परिवारों ने हम लोग सभी इकट्ठे बैठे और बैठना शुरू किया, दिल की बातें की, और ख़ास करके हमें ये मालूम हुआ कि हमारी ज़िंदगी की इंपॉर्टेंस कितनी, लाइफ की इंपॉर्टेंस कितनी। खैर मैं ये बात बता रहा था कि जब मैंने अपने कज़न को जंदर में फ़ोन किया तो हमारे ताई जी, कज़न ताई जी हैं, तो उनके बारे में बात की तो कहते हैं कि जो कज़न ताई जी हैं तो उनका टांग में जो दर्द मतलब शुरू हो गया, तो जो टांग थी स्वेलिंग आनी शुरू हो गई, हल्का सा पानी पुनी उसमें जो भी था मतलब भरना शुरू हो गया। तो कहते कि अभी हुआ क्या कि जैसे हम लोगों ने डॉक्टर्स के पास जाना था तो डॉक्टर्स जो थे टोटली के टोटली सारे बंद थे,
कहीं जा नहीं सकते थे, तो कहते हमने एक देसी सा फार्मूला अपनाया, तो उसी टांग को हम लोगों ने जो है उसको एक एलिवेट किया, मतलब उसको नीचे कोई तकिया रखा, तो उसको अपने वे से डिफरेंट वे से शुरू किया, तो हफ्ते में टांग जो थी बिल्कुल ठीक हो गई। तो इसी चीज को अगर डॉक्टर के पास लेके जाया जाता, मैं ये नहीं कहता, लेकिन उसके डॉक्टर को ले जाया जाता, उसकी दवाइयां जो है स्ट्रॉन्ग दी जाती, तो शायद कोई रिएक्शन करके वो प्रॉपर जो टाइम लगता। लेकिन अगर आप मेरी बात के साथ सहमत हैं, मैंने जो 2, 4, 5, 10, 20 लोगों को फोन किया, तो 3-4 महीने में अगर बात की जाए तो किसी को कोलेस्ट्रॉल की प्रॉब्लम नहीं हुई। क्यों? जैसे आपने बताया कि हम लोग खाना, घर का खाना खाना हम लोगों ने शुरू कर दिया, 3-4 महीने में किसी का जो बीपी जो था, कई बार हम लोग ऐसे अक्सर बोलते थे यार हमारा बीपी मेरा बढ़ गया है, तो फटाफट भागते हैं। तो मेरे कहने का मतलब कि हम लोगों ने अपना सिर्फ बाहर का खाना जो था चेंज किया, तो घर का खाना खाना शुरू किया, तो कई लोगों की जो बीमारियां जो थी डॉक्टर के पास लोगों ने जाना बंद कर दिया। अगर आप मेरी बात से एग्री करते हो, तो जब भी आप हम लोग, जब मैं इंडिया की बात कर रहा हूँ कि जब भी हम लोग किसी को कोई भी प्रॉब्लम आती है, तो बंदे कहते हैं जी इन्हें एडमिट कर दियो जी, हूँ हफ्ते 2 हफ्ते के बाद ही आए उसे भेजेंगे। विशाल जी, सबसे पहले उसकी दवाइयों के साथ साथ उसका जो खाना जो है वो लाइट किया जाता है। दवाई तो इतना असर करती करती है, लेकिन खाना जब लाइट दिया जाता है तो वो कहते हैं 2 हफ्ते बाद कहते हैं बंदा ठीक है वापस ले जाओ अपना। तो मेरे कहने का मतलब ये काफी ज्यादा ये देखने में आया, अगर हम लोग अपनी डाइट पे ही ध्यान दे दें तो कई बीमारियां जो है ठीक हो सकती हैं। जी प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर। जी, पर हम क्यों भूल गए थे? मेरा क्वेश्चन ये है कि हम लोग इतने मॉडर्न, गूगल पे सब कुछ है। अगर मैं ये बात, आप मुझे बता जवाब देना कि हम लोग जो थे गूगल में सब कुछ अवेलेबल हर चीज, अगर एक वैसे किसी कम्युनिटी का नाम लेता, लेकिन इस मॉडर्न युग में बात की जाए मॉर्निंग क्या चाहिए थी हमें, कॉफी का कप चाहिए। दोपहर को निकले किसी का नाम लेता मैं, बर्गर चाहिए, बर्गर उन्होंने हम लोग खाया, फ्राइज चाहिए, उसके बाद क्या चाहिए, फ्रोजन पिज्जा हम लोगों ने कुछ भी खाया हम लोगों ने। तो आज हम लोगों ने उसी चीज के साथ हम लोगों ने पौष्टिक जो था, कि जैसे मैं आयुर्वेद मुझे पढ़ने का शौक है, उसमें कहा जाता है कि अब 3-4 जो है छोटे फल फ्रूट जो आप उसको ऐड किया जाए, सैलेड ऐड किया जाए, कुछ भी आप खाते हो तो उसको 75% अपनी बॉडी में खाना खाया जाए और बाकी जो है भूख रखी जाए ताकि अब खाना हजम हो जाए। जी सर, चौहान साहब मेरे को, हाँ जी, मैं ये सोचता हूँ कि जैसे लाइफ जो थी ना जी इतनी स्ट्रेसफुल या हो गई थी कि बनाई किसने, टाइम मैनेजमेंट भूल गया। नहीं, बनाई किसने, हमने खुद, ऑब्वियसली वो खुद ही बनाई है ना, क्योंकि जो आप एक तरह से जो हम सोचते हैं कि हाँ हमारी एम्बिशन अपने आप को इतना हाई एम्बिशन पे ले जाते हैं कि वो खुद ही हम स्ट्रेस्ड आउट हो जाते हैं। जी जी जी, उसमें ये है कि हम उसमें टाइम मैनेजमेंट भूल जाते हैं, सुबह थोड़ा लेट आ जाए, डेफिनेटली और कोई नहीं कर रहा, हम खुद ही कर रहे हैं। ऑफिस के लिए देर है, जाना है, रास्ते से पिक किया, बर्गर खा लिया, चलो जी ऑफिस में पहुंचना, ये सब चीजें हमने अपनी हैबिट्स खुद ही खराब की थी। जी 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 जी, और इसमें पता लगा कि घर से काम हो सकता है 1 घंटा, जाना ऑफिस में 1 घंटा, 2 घंटे तो वो बचे। जी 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 जी, ठीक है, वो एक्स्ट्रा हम घर बैठ के काम कर रहे हैं, तो उस चीजों को हम यूटिलाइज कर रहे हैं, उसको प्रॉपरली यूटिलाइज कर रहे हैं कि नहीं बाहर का बंद है, इन ये आवर जो हमें मिले हैं इनमें घर से बैठ के खाओ, स्ट्रेस खत्म हो गया कोरोना के अलावा। लेकिन एक चीज है कि जो स्ट्रेस तो खैर खत्म हुआ, लेकिन एक है कि हमें अपनी जिंदगी की, हमें अपनी वैल्यूज का जो है, इंपॉर्टेंस का जो है मालूम पड़ा। और यहाँ पे जितने भी लोगों के पास पैसे बैंकों में थे या बैंकों में पैसे नहीं थे, वो ध्यान बिल्कुल भूल गया, और इंसान को अपनी वैल्यूज का मालूम पड़ा इंसान ने। और मैं एक बड़ी अच्छी, मैं डॉक्टर की बात सुन रहा था, तो उन्होंने इवन कि ये बड़ा अच्छा खत लिखा जी, मतलब वहाँ पे जो इटली में एक बंदा था, वो उसकी एज जो थी आई बिलीव 85 का था, तो उसको जब वो एक दिन जब वो हॉस्पिटल में गया, तो उसको बहुत बड़ा लंबा जो बिल था ऑक्सीजन के, जब वेंटिलेटर में डाला गया तो ऑक्सीजन का बहुत बड़ा बिल जब आया, तो कहता मुझे बिल देने में तो कोई इतराज़ नहीं था, लेकिन यही बिल मैंने देखा कि एक दिन की ऑक्सीजन को इनहेल करने के लिए इतना बड़ा बिल दिया गया, तो 85 साल की उम्र मैंने कितनी ऑक्सीजन ली, मैंने धन्यवाद भगवान का किया। जी सर, या दैट्स ट्रू, ये बिल्कुल मैंने भी पढ़ी थी ये कहानी। जी, सो देखिए स्ट्रेस खत्म हुआ, बहुत चीजें खत्म हुई, लेकिन कुछ हमारे यहाँ पे मैं कहूंगा फाइनेंशियल लॉस बहुत हुए लोगों को, जी बिजनेसमैन को। अच्छा जी, मैं थोड़ी सी बात ऐड करूंगा, लेकिन फिर भी फाइनेंशियल लॉस हुआ, सभी हम लोग सभी परिवार सब कुछ हुए, सभी हिस्सा है, सभी कहेंगे कि देखो हर चीज का फायदा नुकसान होता है। जी, एक चेंज आया, चेंज से हमें एक बार में धक्का लगता है। जी, पर वो हमें लगा। जी, बट जब भी नेचुरल चेंज हो, आपकी कंपनी में चेंज हो, आपके काम में चेंज हो, चेंज हमेशा अच्छे के लिए होता है। वेरी नाइस, वेरी नाइस। जी जी, तो मेरे को लगता है कि हमें ये टाइम था, हमें अपनी स्ट्रेंथ समझने का। जी, ये टाइम था हमें अपनी कमियां दूर करने का। वेरी नाइस, ये टाइम था। एग्री, कि मुझे देखे ज्यादा नहीं पता, बड़ा आम आदमी हूँ, कोई मैं लिटरेचर का स्टूडेंट या वो नहीं हूँ, पर मैं ये कहूंगा ये एक टाइम ने जो एक आम आदमी को सिखाया, जिसकी बात कर रहे हैं, हर एक इंसान को सिखाया। जी, आज हमें अपने स्ट्रेंथ पता लगी। जी, आज हमें पता लगा कि हम कुछ और भी कर सकते हैं। जी,
आज मैं पता लगा कि और भी तरीके हैं जिंदगी जीने के जी, आम तरीके भी हैं, आसान तरीके भी हैं जी। हम कुछ शॉर्टकट्स में चले गए, वो शॉर्टकट्स पैसे भी देने पड़ते थे उसके जी, वो शॉर्ट ज्यादा शॉर्ट भी थे, उसके कुछ नुकसान भी थे, फायदे भी हैं उसके जी। सो उससे उठ के आज हम अपनी एक आम फैमिली लाइफ में आ गए जहाँ पर फैमिली परिवार हमारे साथ है, हंस रहे हैं, बातें कर रहे हैं, खुश हैं जी। फाइनेंशियल लॉस आते जाते रहते हैं जिंदगी में, करोना नहीं होता तो भी आ सकते थे जी, जी, तो भी आ रहे हैं। बढ़िया, गवर्नमेंट ने बड़ी सपोर्ट की जी, जी जी जी, मेरे को बड़ी सपोर्ट की गवर्नमेंट ने, मैं पर्सनली बात करूं फाइनेंशियली बड़ी सपोर्ट की गवर्नमेंट ने जी, सबको की होगी, काफी लोगों सभी को की जी, जिनको जरूरत थी जी, जिनको नहीं की उनको हमारी जैसी एसोसिएशन ने बहुत सपोर्ट, वो भी हम लोग इसके बारे में बात कर रहे हैं जी जी। सो करोना आया, फर्स्ट वेव आई, चली गई, ये तो हम लोगों में रिस्पॉन्सिबिलिटी कितना लेते हैं इसको ठीक करने की जी, क्योंकि ये दवाई जिस चीज की नहीं है उसकी दवाई हम ही लोग हैं, वेरी नाइस, कि हम ही ने ठीक करना है, अभी हमारे ऊपर आ गई इंडिविजुअल के ऊपर, एक डॉक्टर के हाथ में नहीं है जी, बाबा रामदेव के हाथ में नहीं, किसी योगा शास्त्री, किसी लैब के, किसी के हाथ में नहीं, क्योंकि उन्होंने कहा है कि हम कोशिश कर रहे हैं जी, हम कोशिश कर भी रहे हैं, पूरी कर रहे हैं, पैसा लगा रहे हैं, बनाने की कोशिश कर रहे हैं, बट जब तक तुम रिस्पॉन्सिबल तो हो जाओ बिल्कुल। तो आज प्रिवेंशन ही है जो हम कर सकते हैं जी, सोशल डिस्टेंसिंग इंपॉर्टेंट है, पीपी इक्विपमेंट जरूरी है जी, आपकी सुबह शाम की जो लाइफ है उसको ठीक रखना जरूरी है। सो ये चीजें मेरे को लगता है इन चीजों से हम माइट भी कुछ अच्छा ही करेंगे आने वाले दिनों में, क्योंकि इसके अंदर कोई नकली चीज तो हम यूज नहीं। देखो जी विशाल, मेरा अगला सवाल फिर आपसे कि देखो कि जैसे आपने बताया कि जो दवाई जो है वो मतलब आने वाली है, महीना, दो महीने, तीन महीने, चार महीने, छह महीने, ये तो गवर्नमेंट जानती है, ये जानते हैं, लेकिन कई बार क्या होता है कि मेरा ये मानना है, मतलब ये मेरी सोच है कि दवाई आते आते अगर हम सभी परिवार मिलके एक प्रॉमिस कर लें अपने आप, जैसे डॉक्टर्स को मैं ये सलूट करूंगा, तो हमेशा कहते आए हैं कि आधा घंटा घंटा वॉक कर लो यार, अपने लिए, उनके लिए नहीं, अपने लिए कर लो। आपने जैसे घर का खाने की भी हमें आदत पड़ गई, मेरा बेटा कहता है कि यार मेरा दिल नहीं करता बाहर खाने का, घर का खाना बहुत स्वाद है। उसके बाद जिस तरह का डॉक्टर ने बताया कि गर्म पानी का इस्तेमाल किया जाए, इवन हल्दी का इस्तेमाल, जो भी उन्होंने बताया, अगर उन चीजों को, मेरा ये मानना है कि अगर हम उन चीजों को जिंदगी में अपनी में बिल्कुल ढाल लेते हैं, तो कोरोना की दवाई आते आते ही हम लोग कोरोना की दवाई गुड बाय कर देंगे, बी थैंक यू सो मच, आ तो गई है भैया, तो लेकिन हम लोग ठीक है। मतलब आप कुछ कहना चाहते हैं जी? ये तो ठीक है जी, ये तो हमें चाहिए जी, मैं आपको बता रहा हूँ वही की एक सोशल जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है जी, वो हमें निभानी है। कई लोग उसमें नहीं अभी प्रॉपरली कर रहे हैं, लेकिन हाँ, लेकिन वो चाहिए, हाँ वो चाहिए, क्योंकि उनके कारण उनको ये पता नहीं कि इस चीज का कोई अभी तक कोई वैक्सीनेशन नहीं है, कोई मेडिसिन नहीं है, तो इसको हमें प्रॉपरली टेक केयर करना है, इतना इजी को इस नहीं लेना। बड़ी बड़ी कंट्री, हमारी मोस्ट पावरफुल कंट्री है, वो स्ट्रगल कर रही है इससे निकलने के लिए, तो इस चीज को इतना हल्के में लेने वाली बात नहीं है जी। ये चीज देखना है, हम सोचते हैं कि अब क्योंकि आहिस्ता आहिस्ता क्या हो रहा है कि डर निकल गया, वैक्सीनेशन नहीं आई लेकिन डर नहीं है अब जी, बिल्कुल ठीक है जी। अब आप देखो बाजार में, अब रस्ते में देखो तो अभी उतना रश आपको दिखेगा जो आपको छह महीने पहले था जी, जी जी, पहले चार महीने नहीं था, लेकिन अब वो लोग कह रहे कि चुके अब आ रहा है। लेकिन देखो विशाल, मेरा ये मानना है कि मैं कहता हूँ कि डर अपने दिमाग से निकाल लो, लेकिन अपने जो हैबिट्स जो हैं उसको, हाँ, वो उसको ठीक किया जाए। अगर उन्होंने ये कहा है कि जैसे मतलब ये इसके बारे में आपसे बात करेंगे, जैसे आपने अगर सैनिटाइज अपने हाथों को किया गया, अगर घर में आते आते आपने साबुन से हाथ धो लिए तो बड़ी अच्छी बात है। अगर आपने अपने आपको अपने आप सफाई कर रहे हो, कहीं भी जा रहे हो आ रहे हो, इवन कि हम कहीं भी जाते हैं, हम लोग अपनी बग्गी जो है वो ली जाती है, बग्गी जो ली जाती है, आपने ज्यादा ना कोई ग्रॉसरी करने जाते हैं, तो अगर उस जो बग्गी जो ली जाती है उस पर कितने हाथ रोज लगते हैं, मतलब एक बंदे बग्गी ली फिर छोड़ दी, पता नहीं उसने अपने हाथ धोए या उसकी बीमारी थी। अगर उन लोगों ने साफ कर दी तो भी ठीक है, अगर आप टिश्यू उसे खुद साफ कर लेते हो। तो मेरे कहने का मतलब कि अगर आप अपनी जिंदगी में सफाई की अगर हम लोग आदत डाल लेते हैं, हवा को दोस्त बना लेते हैं, और हवा की दोस्ती के बारे में थोड़ी सी मैं बाद में बात करेंगे, रूहानी के बारे में बात करेंगे, जब भी काफी जो लोग जो हैं रूहानियत को बहुत बिलीव करने लगे हैं, तो अगर हवा की बात की जाए तो ये तो गुरु नानक देव जी ने आज से 500-600 साल पहले लिख दिया था, पवन गुरु, उन्होंने पवन गुरु लिखा था जब से साहब में, पानी पिता माता तरतमात। तो हम लोगों ने गुरबानी को पढ़ा, सब कुछ पढ़ा, लेकिन अगर आज ये चीजें जो है वही चीजें जो है हमें जो पहले बताई गई थी आज हमें बताया जा रहा है कि इन चीजों को भी यूज किया जाए। जी सर। सर देखिए बिल्कुल सही कहा आपने, अगर हम पुराने इतिहास पढ़े तो लाइफ में उस टाइम साइंटिफिक चीजें लाइक ये चीजें बनाई नहीं थी ना हमने, कि ना मोबाइल थे ना व्हाट्सएप थे, दुनिया जीती थी, कार्ड थी जिसको नहीं, उनकी एज बहुत लंबी होती थी उनकी, बिल्कुल होती थी, उनकी एज बहुत लंबी होती थी, क्योंकि खाना पीना उस हिसाब से होता था जी,
नकली फूड नहीं था, नकली वेजिटेबल्स नहीं थे, नकली चावल वगैरह जो बॉडी का वर्कआउट था नहीं होती थी चीजों में, फ्रेश चीजें इस्तेमाल होती थी, कोल्ड स्टोरेज में रखा जाता था चीजों को। सो बड़ा फर्क पड़ता है इन चीजों का, इसमें कोई शक नहीं है। बट वही मैंने आपसे कहा कि शॉर्टकट के चक्कर में हम लोग पैसे भी ज्यादा देते हैं, शॉर्टकट चीजें अपनाते हैं, क्योंकि हमारी लाइफ में आजकल लगता है टाइम नहीं है, हमें बहुत आगे जाना है, कहाँ जाना है किसी को नहीं पता। जी जी, पर ये पर जैसे आपने बड़ा अच्छा बताया कि बहुत आगे जाना है, पर मैं ये सोच रहा हूँ कि गाड़ी आगे निकल रही, शायद हम वही खड़े हैं। देखो सर, आज कितने लोगों को जानते हो आप जिन्होंने पिछले 2-4 सालों में बहुत बड़े काम किए, वो करके चले गए, उनकी जगह नए आ रहे हैं, वो करके चले जाएंगे। तो हर आदमी ने अच्छे काम करने हैं, कुछ ना कुछ बनना है, और उसके बाद उसने चले जाना है, इतिहास में कहीं ना कहीं नाम आ जाएंगे उनके। और बड़े गिने चुने लोग होते हैं जिनके इतिहास कई कई 100 साल तक नाम याद है। बिल्कुल ठीक बात जी। और कुछ लोग होते हैं जिनके नाम बहुत अच्छे काम किए होते हैं पर पता ही नहीं होते, आगे चले जाते हैं, क्योंकि ऐसे हजारों लोग हैं जो अच्छा काम करते हैं, लाखों लोग हैं जो अच्छा काम करते हैं, और सभी अच्छा काम करते हैं। जी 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 जी। सो इम्यूनिटी को ठीक करना ही मेरे ख्याल से तो इस समय का सबसे बड़ा हल है कोरोना का। जी। और इम्यूनिटी बेस्ड आप घर में भी सामान मिलता है जी, बाहर से भी लोग ले रहे हैं अभी जी, बट आई थिंक घर वाला ज्यादा बेटर रहेगा जी। और घर में जो बनाया जाए, पहले बच्चे यहाँ पर ना कनाडा में ज्यादातर बच्चे फिर मांगा खाना भूल जाते हैं, पिज्जा ज्यादा पसंद आता है, फ्रोजन पिज्जा हो चाहे बाहर का पिज्जा। सो बट आप उनको भी याद लगेगा नहीं यार ये पनीर की सब्जी अच्छी। अच्छा देखो, आपने कहा कि जैसे बड़ा अच्छा बताया कि बहुत लोगों ने, आपकी संस्था ने बड़ा अच्छा काम किया और भी कर भी रही है, जो विशाल जी हैं इनकी कैनेडियन हिंदू अवेयरनेस फाउंडेशन है, ये भी अभी भी मैं बताऊंगा इनके बारे में कि ये भी काफी अच्छा काम कर रहे हैं। तो अच्छे काम जो लोग कर रहे हैं वो उनको अप्रिशिएट करना बहुत जरूरी है, लेकिन मेरा ये मानना है, मेरा पर्सनल ये मानना है कि आप कोई भी काम करते हो लेकिन जिंदगी जो हम लोग कहते हैं कि हम लोगों ने यार 90 साल जिंदगी जी, हम लोग 80 साल जिंदगी, मेरा ये मानना है कि जिंदगी अगर प्रैक्टिकल बात की जाए तो एक दिन की है। हम लोग मॉर्निंग उठे, हम लोगों ने अपना जो पेट साफ किया, हम लोगों ने अच्छा फूड खाया, हम लोगों ने वर्कआउट किया, हम लोगों ने दिनचर्या की। तो निंद्रा को ये बोला जाता है कि अर्ध मृत्यु होता, हम लोगों ने बॉडी को रात को कॉस्मिक एनर्जी दी फिर शुरू हो गए। तो मेरे कहने का मतलब कि हर काम करते करते अगर हम लोगों ने अपने भोजन और अपने वर्कआउट को ठीक रखा तो हम जिंदगी को बेटर जो है और बढ़िया जी सकते हैं। जी विशाल जी, बिल्कुल ये जरूरी है जी, आपका लाइफस्टाइल जो है वो मैटर करता है जी। अगर सबसे ज्यादा सिंपल सी बात की जाए, हम लोग पठानकोट के, हम दोनों पठानकोट के, विशाल जी पठानकोट के हैं, तो हम अगर हम लोगों ने, हम लोग आर्मी कंटोनमेंट एरिया, हम लोग आर्मी को काफी करीब से देखा है, तो वो उनको देखा जाए तो अगर कोई भी बंदा जो है 71 का है, 70 का, 65 का है, उसे हे जवान बोला जाता है, है ना, तो वो भी जिंदगी को जी रहे, वो भी देश सिर्फ के काम बोला ही नहीं जाता, वो है ही जवान लगते हैं, जवान है ही जवान आप, और देखो उनकी फिटनेस देखो सर, जवान भी बूढ़े होते हैं, उनकी फिटनेस देखो, उनकी फिटनेस देखो, आफ्टर 60 मतलब आप पीछे रह जाओगे वॉक में, वो आपसे आगे रहे। तो मेरे कहने का मतलब कि आप कोई भी काम कर रहे हो, कि कोई भी मतलब हम लोगों ने कह यहाँ पे इस कंट्री में आके बहुत बढ़िया नाम भी बनाया, कोई काम, हर एक काम करना, और आपने बड़ा अच्छा जो आपने माइका का जो मैं समझता कि पौधा जो आपने लगाया था बहुत बढ़िया जो है वो फल दे रहा है, प्रैक्टिकली में बात की जाए और मैंने देखा भी सब कुछ है, तो थोड़ा सा आपसे शुरुआत करते हैं। और अश्विनी पहले ये बताएं कि जो आपने जो माइका में काफी ज्यादा उन दिनों की मैं बात कर रहा हूँ कि जिन दिनों में हम सभी लोग घर में डरे हुए थे और किसी को फूड की जरूरत थी, बड़े बड़े लोग बातें बहुत लोग करते हैं लेकिन इन्होंने पर्सनली, मैं इनके व्हाट्सएप ग्रुप का मेंबर भी हूँ और मैंने देखा हर एक बंदा को $50 को 100 जितना भी जिसके पास था उसने दिया, और उन लोगों ने उन दिनों में घर ना बैठ के जाके, मतलब फिर भी बहुत हिम्मत वाला काम था कि जाके लोगों को अपना घर घर में जाके उन्होंने अपना जो था मास्क भी पहना दिया गया, उनको सैनिटाइजर की बॉटल दी गई और फूड भी दिया गया। और खास करके बड़ी ये खुशी की बात है कि हमारे हाउस ऑफ कॉमन्स में, ऑटवा में भी, और काफ़ी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स में इनने और MPP ने उनको जो है अप्रिशिएट किया, और मैं भी हमारी जो टीम की तरफ से पूरा जो आपको बहुत बहुत जो है शुभकामनाएं, और ऐसे ही काम जो आपकी संस्था करते रहे। जी बिल्कुल सर, बिल्कुल सर। 13 मार्च को जब इमरजेंसी हुई तो सबसे जरूरी चीज थी, मैंने बल्कि अपने फेसबुक पर डाला था कि जी अगर इमरजेंसी लग रही है तो जो प्रिकॉशन का सामान है वो गवर्नमेंट को प्रोवाइड करना चाहिए था पब्लिक को। जी जी, चाहे उसके अंदर सैनिटाइजर, बड़ी मुश्किल थी, सैनिटाइजर थे, चाहे हमारे बॉर्डर लेट बंद हुए बट अरेंजमेंट्स नहीं थे, वगैरह अवेलेबल नहीं थे, तो एक आदमी जब को कहा जा रहा है घर में रहो, और डर बहुत बड़ा था, बहुत बड़ा डर था जी। सो उस समय 20-20 दुकानों पे घूम के भी उसे मास्क नहीं मिलते थे, नहीं मिलते जी, ग्लव्स नहीं मिलते थे जी, और सैनिटाइजर नहीं मिलते थे जी, तो ग्लव्स तो खैर हमें भी नहीं मिले जी।
सो बट ये था ग्लव्स का अल्टरनेट था कि आप हैंड वॉश कर लो, बार बार कर लो, आप बाजार गए हो, बाजार से आते ही गाड़ी में सैनिटाइज कर लिया या घर पे आके हैंड वॉश कर लिए प्रॉपरली जी, वो जो होता है 20-30 सेकंड लगातार आप साबुन को रख के अपने हाथ धो, तो हाथों को साफ करने का प्रश्न शुरू हो गया जी। बट अब मास्क नहीं थे तो हमारे ग्रुप की एक मेंबर है जो कि इंपोर्टर है, जिनका चाइना से अक्सर सामान आता है। अच्छा। सो मैं नाम लेना चाहूंगा उनका, फिरोज खान भाई है हमारे जी। तो फिरोज खान जी ने मुझे कहा कि अश्मी इस टाइम पे कहीं से नहीं आ रहा बट मेरा एक शिपमेंट आ रहा है। अच्छा। अगर आप चाहें तो मैं उसमें कुछ डलवा सकता हूँ। मैं कहा बिल्कुल जी, बहुत बड़ी बात है, हमने सोचा नहीं था हम ये सब काम करेंगे, सच बताऊं जी। बड़ी ये फिरोज भाई ने शुरू करा दिया। सो उन्होंने हमें मास्क दी जी हजारों की तादाद में जी, और उनके पास मास्क आते गए, हम लेते गए, और हम फेसबुक के जरिए ही और अपने व्हाट्सएप सर्कल्स ग्रुप्स के जरिए ही तो अपने मेंबर्स के जरिए हम आगे पब्लिसाइज करते गए कि हमारे पास मास्क हैं, फ्री अवेलेबल हैं, आप आओ और ले जाओ। हमने उसका एक दिन रखा, सोशल डिस्टेंसिंग हमने कायम रखी, हमने टीम ऑर्डर का तरीका अपनाया ड्राइव थ्रू का जी जी। सो हमने गाड़ी लगाई अपनी, लोग आते गए, विंडो डाउन करते गए और उनको मास्क देते गए जी। ऐसी सैनिटाइजर का हमने किया, सैनिटाइजर हमने फ्री नहीं दिए क्योंकि हमने कभी सोचा नहीं था कि ऐसा टाइम आएगा, ना कोई फंड था हमारे पास इतना, बट हमने अरेंज्ड बेसिस पर उसको तैयार करवाया जी। तो उसकी जो कॉस्टिंग थी एज अ डोनेशन हमने वो कलेक्ट की लोगों से और हमने दोबारा बनाने के लिए वो कंपनी को आगे दी। और ये हमारे मेंबर थे नीरज बख्शी, इनकी अपनी डिस्टिलरी है यहाँ पे और उन्होंने हेल्थ कैनेडा से अप्रूव कराकर ये सारा कुछ हमें दिया जी। और बड़ा बड़ा लंबा प्रोसेस होता है हेल्थ कैनेडा से इमीडिएट अप्रूव कराना, हेल्थ कैनेडा का उसके ऊपर WHO के फार्मूला को बनाते सभी हैं बट उसको अप्रूव कर देना एक बड़ा फास्ट प्रोसेस, बड़ा अच्छा प्रोसेस था, टाइम लगा उसमें बट हमें मिल गया। और फिर हमने वो सैनिटाइजर्स लिए और वो हमने डिस्ट्रीब्यूट किए जी, और मास्क फ्री थे, सैनिटाइजर्स थे। इसके बाद जहाँ जहाँ ग्लव्स की जरूरत थी जब हमारे पास थोड़े थोड़े आए हमने वो भी दिए, पर ज़्यादा हमने सबसे ज़्यादा मास्क बांटे क्योंकि वो फिरोज भाई ने दिए हमें जी। और हजारों परिवारों को गए जी जी, 5-5 के हिसाब से, 10-10 के हिसाब से, जिसकी जैसी जरूरत, तो कोई वर्कर है तो उसको कितने दिन काम, अगले 15 दिन के हिसाब से हमने उनको, मेरे घर में भी आए जी जी जरूरी है जी। हमने कोशिश की थी जी 15 दिन तक के दे दें, तब तक कुछ सरकार कर रही है तो माइट भी फ्लाइट्स आ जाएंगी, बाहर से सामान आ जाएगा तो मार्केट में अवेलेबल हो भी गया 15-20 दिन बाद जी। तो जब ये हुआ उसके बाद हमें कॉन्सुलेट से फोन आ गया जी। सो कॉन्सुलेट हमारी जनरल अपूर्वा श्रीवास्तव जी ने कहा कि अश्विनी जी हम लोग सभी एसोसिएशन को इकट्ठा कर रहे हैं जो इस समय में हेल्प कर रहे हैं लोग, हमने तब भी नहीं सोचा था कि कुछ और करेंगे, हमने कहा खत्म हो गया, अब घर में सोएंगे दोबारा बैठ के, वेले बैठे होते तो काम ही कोई नहीं था जी। तो अब इस बार फोन आने शुरू हो गए एटलीस्ट। तो फिर हमने पूर्वा जी ने कहा कि हम सब संस्थाओं को जोड़ रहे हैं एक साथ जो काम कर रहे हैं, तो हमारी जूम मीटिंग वगैरह हुई ऑटवा से, हमारे हाई कमिश्नर अजय बिसारिया जी भी लाइन पे थे कि हम क्या क्या कर रहा है, तो वहाँ पता लगा, वहाँ कई लोग थे जो कहते थे हम तो 3 घंटे दूर जाके वहाँ पे लोकेशन पे भी ग्रॉसरी प्रोवाइड करवा करा रहे हैं जी, जी, जी। यार बड़ा मुश्किल है, कर रहे हैं लोग कैसे कर रहे हैं। फिर हमने कहा यार ये बैठ के तो हम घर बैठ के भी काम कर सकते हैं, तो मेम्बरों ने कहा कैसे कर सकते हो, हमने कहा कर लेते हैं। हमें स्टूडेंट्स को अप्रोच करना शुरू किया, जब हमने कॉन्सर्ट को कहा कि जो भी आपके पास हेल्प के लिए आएगा आप उसे हमारा नंबर देना, हम वादा करते हैं जो भी हेल्प चाहिए होगी हम करेंगे जो हमारे पास। नहीं देखो ये बहुत बड़ी बात है जी, उसमें चाहे ग्रोसरी हो, आप बिलीव करें कईयों को जो कोरोना क्वारंटाइन थे उनको बिस्तर चाहिए थे, रजाई चाहिए थी, तकिए के पिल्लो कवर चाहिए थे बच्चों। अच्छा। क्योंकि जब क्वारंटाइन आप होते हैं तो आप एक ही बिस्तर पे 15 दिन नहीं लेट सकते। अच्छा अच्छा अच्छा। तो you have to change the bed sheet, you have to change everything। अच्छा अच्छा। तो उन बच्चों ने हमें ऑर्डर दिए जी कि हमें ये भी चाहिए, ये भी चाहिए, जो लिस्ट उन्होंने डॉक्टर ने कही थी कि आप अच्छा अच्छा। स्कारबो में थे हमने भिजवाए, कुछ ब्रैम्पटन में थे हमने वहां भिजवाए। सो चाहे वो रजाई थी, चाहे पिल्लो कवर थे, चाहे बेडशीट्स थी, उसके बाद उनको सैनिटाइजर्स वगैरह दिए हमने। उसके बाद वो कहते हैं हमें कुक्ड फूड चाहिए क्योंकि ग्रोसरी, क्योंकि बच्चे क्या होते हैं 5 बच्चे एक घर में रह रहे होते हैं तो बाकी के 4 बच्चे उसे अलग कर देते हैं, क्योंकि क्वारंटाइन का मतलब यही है कि आप जी, अलग कर दो तो किचन भी अलग हो जाती है, किचन में हाथ लगना ये लगना जी, जी। और बच्चों के पेरेंट्स भी मना करते हैं नहीं बेटा उसको कोरोना तो सब, वो बच्चे कहते जी खाना भी नहीं है। तो हमने कुक्ड फूड हमने शुरू किया, हमारे ग्रुप के कुछ मेंबर्स हैं जैसे द फ्लेवर्स वाले हैं और हैमिल्टन के अंदर है हमारे एक नवदीप नरूला जी हैं, नरूला के नाम से उनका, ऐसे हमारे बैरिस्टो हैं, एक ओकविल में है हमारे जिगर पटेल भाई हैं, एक नाइग्रा फॉल में है हिमांशु जी, और हमने अपनी लोकेशन खोल दी जी सारी की सारी कि जिसको कुक्ड फूड चाहिए आप हमें बताओ हम डिलीवर करवा देंगे जी। तो उसमें पहले
वॉलंटियर्स डिलीवर करते रहे, तब तक हमने सोची नहीं थी कुछ चीज़ें, हमने उसके बाद उसको भी ठीक किया। कुछ हमें केयर फॉर कॉज है यहाँ पे क्या स्टेशन, उसने सपोर्ट किया के इसके अंदर, वो कुक फूड बनाते थे हफ्ते में एक बार, तो हम उनसे भी लेकर थालियाँ वगैरह भिजवाते थे। कुछ शैडर कॉलेज के बच्चे थे वहाँ पे, यूनियन में जाकर हमने बात की कि किसी बच्चे को जरूरत हो तो वी आर देयर, आप नहीं संकोच, हमारे पास इंडियन खाना है बट कुक्ड फूड है, आपको किसी को भी चाहिए, पास्ता वगैरह भी है, आपको जो चाहिए आप हमें बताना, वी विल डिलीवर एट अ प्लेस। तो कई दिन तक मैं जाता रहा, हमारे ग्रुप के कुछ और मेंबर जाते रहे, तो ड्यूटी लग जाती थी कि आज तुम चले जाओ, आज मैं बिजी हूँ, आज तुम, तो कोई ना कोई जाकर वो खाना वगैरह पैक कर कर उनको दे आता था, दो तीन दिन का इकट्ठा खाना देते थे, कई बार रोज दे के आते थे जी। तो फिर ये सिलसिला शुरू हुआ जी कि अब लोग कहते हैं कि हम बना लेंगे, आप हमें ग्रोसरी दे दो। तो हमने कहा नहीं यार, ये भी जरूरी है, बात ठीक है, अब हम खाना रोज देने जाते हैं, बेटर है ग्रोसरी दे दो, तो 5-7 दिन की ग्रोसरी, 15 दिन की इकट्ठी चली जाती है ग्रोसरी। तो हमने कहा ठीक है जी, आप ग्रोसरी ले लो। तो हमारे पास कॉन्सलेट से फिर बच्चों के रेफरेंसेज आए, उन्होंने कहा जी हम क्वारंटाइन से फ्री हो गए हैं, अब हमें ग्रोसरी चाहिए। तो हमने कहा ठीक है जी, हमने ग्रोसरी वाले, हमने क्या किया, हमने ग्रुप में डाला जी। तो हमने कोई ऐसे नहीं की कि $1,000 चाहिए, $500 चाहिए, $2,000 चाहिए। तो हमने क्या किया, हमने ग्रुप में डाला, तो ग्रुप में कहा जी आगे की 2 ग्रोसरी मेरे नाम से कर दो जी जी जी, सभी ने सभी ने डिस्ट्रीब्यूट मेरे नाम से कर दो जी जी जी। तो हमारे ग्रुप में 100-200 परिवार हैं जी, तो मेरे ख्याल से हर परिवार ने 2-2 4-4 थालियां या 2-2 4-4 ग्रोसरीज के खर्चे अपने सर पे ले लिए जी। सो वो पता ही लगा जी, कभी एक बड़ा काम हो गया छोटी सी चीज से, और आप बिलीव करेंगे चौहान साहब, हजारों परिवारों को ये ग्रोसरी गई है, हजारों स्टूडेंट्स को गई है जी। विंडसर के अंदर मैं देखा जी, मैंने 800 बच्चे हैं इंटरनेशनल स्टूडेंट जिनको कोई ग्रांट नहीं मिली, जॉब चली गई, अच्छा। गाड़ियों की इंश्योरेंस बंद कर दी 3 महीने के लिए क्योंकि उन्हें पैसे नहीं थे, पेरेंट्स इंडिया में हैं, कमा नहीं रहे, कमा भी रहे तो ट्रांजैक्शन नहीं हो सकती जी, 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 जी। उन बच्चों को 800 बच्चों में से वो कहते हैं हमें अप्रोक्स 400 बच्चों का खाना चाहिए, और बच्चे इतने समझदार थे, मैं हैरान हुआ, हैरान भी खुश हुआ बल्कि, कि बच्चों ने कहा कि जी आप जो हमें राशन लाकर दोगे हम उसकी छोटी छोटी किटें बनाएंगे और वो बच्चों को डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। अच्छा। तो वो बड़े प्लान्ड थे, वेल प्लान्ड थे। तो हम यहाँ से इवन ग्रोसरी से बड़े बड़े कट्टों के अंदर जो मतलब बैग्स होते हैं 30-30 किलो 40-40 किलो के, 60-60 पाउंड के जी, हम 60-60 LB के, हम उन बैग्स में उनका सारा कुछ लेकर गए और उनके वहाँ ड्रॉप करके आए जी। और वहाँ से उन बच्चों ने अपनी किटों में बनाकर और फिर वो बाकी बच्चों में जितने बच्चे थे 400-500-800 जो भी बच्चे थे उन्होंने सबने डिस्ट्रीब्यूट किया उन चीज़ों को जी, जी, जी। ऐसे फिर यहाँ के शेरडन कॉलेज के अंदर ऐसे ही यहाँ पर जो लोकल बच्चे थे जो PR आए थे पिछले साल जी, हमने उनको फैमिलीज को, फिर कुछ स्कूल काउंसलर्स के फोन आने शुरू हो गए हम जो कि ये सर्विस प्रोवाइड करते हैं कम्युनिटी को जी, जी। सो हमने कोशिश की कि जो भी हमें अप्रोच करें हम उसको ना नहीं करेंगे खाने के लिए, चाहे वो कुक्ड फूड हो जी, चाहे वो ग्रोसरी हो, चाहे वो हैमिल्टन में हो, चाहे ना, आप बिलीव करेंगे मॉन्ट्रियल में हमने ग्रोसरी भेजी है जी। कैसे भेजी जी, मॉन्ट्रियल से बच्चे का फोन आया, कहते जी मेरे पास पैसे बहुत कम है, खत्म हो रहे हैं और मेरे पास अब ये हालात नहीं कि मैं 2-3 महीने इस तरह। तो हमने कहा तेरे पास पैसे हैं थोड़े बहुत, कहते हाँ, मगर इतने हैं कि तू अब जाकर 15-20 दिन की ग्रोसरी ले, कहते हैं मैं तू जाके ले आ ग्रोसरी, हम तेरे को ई ट्रांसफर कर देंगे। क्या बात है, क्या बात। ऐसे हमने पीटरबरो में किया, ऐसे ही हमने वाटरलू में किया, ऐसे हमने विनीपैग में एक दो बच्चों आया था उनको किया, हमने यहाँ से मास्क कुरियर किए वैंकूवर के अंदर, वैंकूवर के बच्चों को हमने ऐसे ही किया। तो जहाँ से जिस बच्चे की कॉल आई हमने पूरी कोशिश, मुझे दुबई से पेरेंट्स के कॉल आए, मुझे इंडिया से पेरेंट्स के कॉल आए, फिर यही नहीं किया, ये बच्चे खाना लेना नहीं चाहते थे फ्री में, बड़े अच्छे परिवारों के बच्चे, कनाडा में जो पढ़ रहे हैं बच्चे बहुत अच्छे परिवारों के बच्चे हैं जी। इन्होंने ये नहीं कहा कि हमें खाना, कहते हमें जॉब ही दिला दो जी अगर मिलती है तो, इन्होंने जॉब भी ली, हम ज्यादा नहीं कहूंगा हजारों 40-50 बच्चों को हमने जॉब भी लगवाई क्योंकि इतने की लगवा पाए, पर अभी भी कोशिश जारी है। देखो जी आज हमारा बात करेंगे मतलब यही था कि जैसे जो मैं बड़ा जो है अच्छी बात है, जैसे इन्होंने कई बार जो है अपना, विशाल जी अगला मेरा सवाल आपसे कि जो कई बार को है कि दुख जो है जब इंसान के पास कभी कोई दुख आता है तो सभी परिवार अगर उसको मिलके बांट लें तो जो दुख का जो टाइम जो बड़ी जल्दी निकल जाता है। और आपने कहा जी, मैं वंस अगेन हमारी पूरे जो है टीवी प्रोग्राम की तरफ से आपको बहुत शुभकामनाएं, कि मैं तो ये भी रिक्वेस्ट करूंगा कि इन तरह की ऐसी संस्थाएं जो है किसी को जो है मिलके, खैर काफी संस्थाएं और भी काम कर रही हैं, सभी मिलके जो है एक ग्रुप बनना चाहिए ताकि अगर कोई वक्त कोई ऐसा आता है, कोई बुरा वक्त आता है तो जो भी सभी परिवार इकट्ठे जो हो जाते हैं तो वो जो दुख जो है वो बढ़ जाता है। और खैर जी, विशाल जी आपकी संस्था ने भी बहुत अच्छा काम किया, कैनेडियन हिंदू अवेयरनेस फाउंडेशन, और आप हर साल जो है आप अच्छी पिकनिक्स लगाते हो और काफ़ी ज़्यादा लोगों की हेल्प भी करते हो और शोज भी करवाते हो, और आप ये थोड़ा सा अपने बारे में बताएं, और जो आप जो लोगों अभी भी, मैं समझता हूँ कि आप अभी भी फ्री में अभी भी चल रहा है, अभी भी चल रहा है, नहीं तो
जस्ट टू कट लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट, जो हम कर पाए हमने किया, जो उन्होंने जैसे बताया सारी उसमें फील्ड्स में हमने भी अपनी तरफ से कोशिश की जितना कर पाए, ठीक है। और आज भी हमारे पास, हम स्टॉक में हमारे पास सैनिटाइजर्स हैं, मास्क हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट, हाँ बिल्कुल फ्री सब कुछ। तो हम, मैं अभी भी यही कहने आया हूँ कि हम आपको पर फैमिली जी दो सैनिटाइजर बोतल्स बड़ी वाली, पांच मास्क, जो जो आपकी है रिक्वायरमेंट उसके अकॉर्डिंगली हम आपको देंगे। दिस इज जस्ट फ्री ऑफ कॉस्ट, बिकॉज देखो अब ग्रोसरी वगैरह की प्रॉब्लम्स तो कट होगी, ठीक है ना, अब क्योंकि चीजें खुल गई हैं ऑलमोस्ट, तो चीजें लोग जा रहे हैं ये तो अब परमानेंट चलेगा। जी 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 जी, तो हम कोशिश कर रहे हैं नेक्स्ट, जब तक ये कहीं गवर्नमेंट नहीं फ्री शुरू कर देती तब तक हम कोशिश करेंगे इन चीज को, क्योंकि ये एडिशनल एक्सपेंसेस है। अपना विशाल जी, आप अपना नंबर, फोन नंबर जरूर दें। हाँ जी, मैं आपको दो नंबर दे देता हूँ, आप किसी को दोनों में से किसी नंबर पे कॉल कर लें, और हमारी एक लोकेशन है ब्रैम्पटन में, एक लोकेशन है नॉर्थ न्यूयॉर्क में, कभी भी कोई भी हो तो कलेक्ट कर सकता है। जी जी, एक नंबर लिख लें 647-769-4638। पंजाबी में बता दें, हिंदी में बता दें, ठीक है जी, 647-669-4638। और मैं जी हिंदी में बताऊँ, 647-769-4638, ठीक है जी। दूसरा नंबर है 647-607-6321 और 647-607-3021 तुम इन्होंने कॉल कर सकते हो। और अश्विन जी, आप भी अपना नंबर बताएंगे। मेरा नंबर है जी बड़ा सिंपल है, 647-703-0234। मैं रिपीट कर देना जी, 647-703-0234 जी। और मैं फिर ये बात कहना चाहता हूँ कि देखो कि अभी भी जो है, जो मैं कह रहा एक डॉक्टर से बात कर रहा था, मैं पढ़ भी रहा था मैं, कि विशाल जी ये बात भी अभी हमें बहुत ज़रूरी जो है, मैं किसी का नाम नहीं बताऊँगा, लेकिन मेरे एक जानकार हैं, उनको कोरोना का जो जब वायरस हुआ, 14 डेज तक उनको जो है बहुत बुरी उनकी हालत रही, उन्होंने अपना एक्सपीरियंस बताया, उनकी एक्सपीरियंस को मैं सुनते सुनते मतलब मेरे रोंगटे मतलब खड़े हो गए मतलब। और वो 10 दिन में मैक्सिमम कहते थे कि मैं एक दिन में रोज में 2-3 मिनट में वॉक कर पाता था, मतलब मैं बहुत बुरा हाल था, कह रहे ही इज फाइन नाउ। लेकिन अगर आप मेरी बात के साथ सहमत है, कई बार क्या होता है कि जैसे कई बार आपको ये फ्लूज हैं, मतलब वायरसेस हैं, ये फ्लू हैं, जैसे आप देखा होगा कि कई बार जो हमारे जो बच्चे हैं, क्या इवन हम खुद भी हैं, जब कई बार वेदर चेंज होता है हमें खांसी शुरू हो जाती है, गला खराब शुरू हो जाता है, कई लोग जब घास काटते हैं तो उनको जो वहाँ से भी जो है फ्लू शुरू हो जाता है। तो जब भी कोरोना जो वायरस जो है जिन लोगों को हुआ, तो उनकी बॉडी में अभी भी कैरियर वो बन गया, मतलब वो कीटाणु उसकी बॉडी में आ गए, वो ठीक हो गए बंदे, लेकिन अभी भी हमें अपनी बॉडी को, अपने इम्यून सिस्टम को, अपनी डाइट को, अपने लिविंग स्टाइल को, योगा कुछ भी आप बोलो, ये इसको इम्प्रूव करना बहुत ज़रूरी है, ताकि जो है गवर्नमेंट जो कर रही है वो तो कर ही रही है, लेकिन अगर हम खुद के डॉक्टर बन जाएंगे तो मैं समझता हूँ कि ये जंग जो है हम आसानी से हम जीत जाएंगे। नहीं बिल्कुल जी, ये सबसे ज़्यादा हमें अपने खाने पीने पे, अपने एक्सरसाइज पे, अपने रूटीन पे ये ध्यान रखना पड़ेगा, बाकी सब तो ये तो चलता रहेगा। देखो फाइनेंशियल जो लॉसेज जो हैं, जैसे आपने बताया कई बार मैं काम करता हूँ, रियल एस्टेट काम करता हूँ फुल टाइम का, मेरी वाइफ, मेरा बेटा, कई बार अप डाउन जिंदगी में चलते ही आए हैं, चलते ही रहेंगे सबकी जिंदगी में, बड़े से बड़ा अभी अमीर आदमी लगा लो उसके ज्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज होगी तो छोटा, लेकिन अगर हमारी जो बॉडी जो बिल्कुल ठीक है तो इसको हम मैनेज कर लेंगे, अगर हमारी जो बॉडी जो है वही ठीक नहीं है तो मैं समझता हूँ कि फिर कुछ भी, आज भी हम लोग हारे हुए हैं और कल भी हम लोग हारे हुए हैं। कुछ और करना चाहते हैं जो आपने भी बात कही कि भी इस वायरस को दूर रखना बड़ा जरूरी है, मैं इसमें एक बात ऐड करना चाहूंगा, हमने लास्ट ईयर ब्लड डोनेशन कैंप किया था जी, और बड़ा कुछ सीखने को मिला जी उसमें। सो उसमें एक चीज सीखी कि अगर आपको मलेरिया बचपन में हुआ था और वो ठीक हो गया था जी, और आप बिल्कुल ठीक हो, उसके बावजूद आप कैनेडा में अपना ब्लड डोनेट नहीं कर सकते। अच्छा, मलेरिया जब आपको हुआ था ठीक हो गया, अच्छा 40 साल हो गए ठीक हुए, 50 साल हो गए ठीक हुए, अच्छा, लेकिन आज भी कनाडा में आप अपना ब्लड डोनेट नहीं कर सकते, क्योंकि वो कैरियर की बात जो मैं कैरियर की बात जी, जी, जो आपने बात कही, तो हो सकता है कि ये वायरस पे डिपेंड कर सकता है। अगर हम कह रहे हैं कि आज मलेरिया से भी
खराब वायरस है तो हमें इससे बहुत बचने की जरूरत है जी। कल को ऐसा ना हो कि वो ब्लड जो है वो ऐसा दूषित हो जाए, ऐसा खराब सिस्टम में आ जाए, सारे के सारे उस एयर में आ जाए जी, उस ब्लड से हम किसी की हेल्प ही नहीं कर पाए जी जी जी, या वो ब्लड हमें लगे कि यार मतलब अब ये ब्लड मैं कहीं, लोगों का मन होता है ब्लड डोनेट करने का, आप जानते हैं बड़े शिद्दत से लोग कहते हैं कि मैं अपना खून देना चाहता हूँ, क्योंकि खून एक ऐसा दान है जो हर दान से ऊपर है मेरे ख्याल से। और अगर डॉक्टर्स का ये मानना भी है अपना अश्विनी जी कि उससे खून देने से आपकी बॉडी जो और हेल्दी हो जाती है, ये मानना भी है, खैर अंदर से इशारा हो गया जी, समय जो है बहुत जल्दी बीत जाता है, विशाल जी ने कहा था कि ये इतनी बात लेकिन मैंने कहा था जब प्यार मोहब्बत की बात की जाए, जब हम लोग अवेयरनेस की बात करें तो खैर समय बहुत जल्दी जो है निकल जाता है। और खास करके मैं अश्विनी जी आप दो प्रोग्राम में आए, आपको बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। और अश्विनी जी माइका से आए थे, माई इंडियन इन कैनेडा एसोसिएशन ने बहुत अच्छा काम किया, और कैनेडियन हिंदू अवेयरनेस फाउंडेशन से विशाल जी, ये भी खैर बहुत अच्छी संस्था काम कर रही है, और आप भी और भी अच्छी अच्छी संस्थाएं बनाएं ताकि सभी की हेल्प की जाए। और खास करके मैं यही हमारा मकसद था प्रोग्राम करने का कि कोरोना जो है हमें बड़ा अच्छा, मैं ये वर्ड कहूंगा कि संदेश दे के गया, सब की सब सरकारें बंद हो गई, सब की सब दुकानें बंद हो गई, मंदिर गुरुद्वारे सब कुछ बंद हो गया, लेकिन उससे अगर ये बात की जाए तो ओजोन लेयर जो थी और जो काफी ज्यादा जो था पोल्यूशन जो था वो काफी बहुत हील हुआ। और इसी चीज को अगर हम लोग, मैं समझता हूँ कि जैसे जो कोरोना ने हमें हैबिट्स दी हैं हमें कि सफाई की जाए, इम्यूनिटी का ध्यान दिया जाए, अपने फूड का ध्यान दिया जाए, अपने आप को तंदुरुस्त रखा जाए, तो मैं समझता हूँ कि इसके साथ साथ अगर हम इसको ध्यान रख लें तो हंसते ही आए थे, हंसते ही जाएंगे हम लोग। बिल्कुल सर, बिल्कुल डेफिनेटली जी, बहुत अच्छा सीखने को मिला जी। और मुझे लगता है जो हिंदुस्तान लोग वापस गए यहाँ से जो फंसे हुए थे जी, वो भी कैनेडियंस को बहुत दुआएं दे रहे होंगे, क्योंकि उस कैनेडियंस ने किसी ने अपने परिवार ने अपने साथ रखा उनको जी, कहीं तो बड़ी मदद हुई है इस मौके पर। और इस तरीके से ही हम सब साथ रहें, एक दूसरे की मदद करते रहें, इसकी बजाय कि हम दूसरे को बढ़ते हुए चलते रहें, बिल्कुल बेटर ये है कि साथ रहें, मिलके रहें, एक दूसरे की मदद करते रहें जी। और अच्छा काम करने के संस्था की जरूरत नहीं होती आपके, बड़ा अच्छा देखो की वो होनी, देखो मैं नाम नहीं लूंगा फिर, और हमारे जो नेबर थे पड़ोसी जो थे, और हम लोगों ने उनको अपनी आंखों के सामने सामने 3 दिन में उनकी डेथ हुई, मतलब हुई, तो जिंदगी ने हमें ये समझा दिया कि भाई तेरी मेरी करना बंद कर दो, जितना हम एक दूसरे का साथ प्रैक्टिकल साथ देंगे और ये जीवन का जो सफर जो है और बढ़िया निकल जाएगा। और ये जरूर ध्यान रखें कि अभी ये खत्म नहीं हुआ, ये खत्म नहीं हुआ, ये कहीं भी आप अपने आप को उतना फ्री ना समझे कि अभी हम ये ओवर है, ओवर नहीं है। ये बात कह दी है कि अगर जिसको मलेरिया पहले हुआ था और उसको आप कभी खून, इसका मतलब कि कैरियर जिंदगी में था बना हुआ था। और सोशल डिस्टेंसिंग जो है बहुत अच्छी चीज है, और बहुत अच्छा ये मैं ये कहूंगा कि हम जो हमारे जो बुजुर्गों ने हमारे अभी जो बनाया था नमस्कार जी, ये बड़ी अच्छी आदत है, ठीक है जी, सत श्री अकाल जी, नमस्कार जी, राम राम जी, बड़ी अच्छी आदत है, और इसको अपनाया जाए ताकि हम लोग जो है और स्वस्थ रह सकें। और पुराने उसमें देखते थे जो ऋषि मुनि आते थे वो घर एंटर करने से पहले हाथ और पैर, बिना हाथ और पैर दोनों दो के अंदर जाया करते थे, ये सब शुरू होएंगी दोबारा, बिल्कुल ठीक बात है। और अगली बार मैं आपको फिर मैं इनवाइट करूंगा, थोड़ी और बातें की जाएं। और ये था जी हमारा आज का प्रोग्राम, और अश्विनी आप स्टूडियो में, आपको बहुत बहुत धन्यवाद, और विशाल को बहुत बहुत धन्यवाद जी, थैंक यू सर। और अगले हफ्ते सेम टाइम पे फिर मिलेंगे, और मार्केट डेली रियल स्टडी फिर काफी गर्म होनी शुरू हो गई है, थोड़ा कोई भी सवाल रियल स्टडी के बारे में, रघुवीर चौहान फुल टाइम काम करना, मेरे वाइफ हरदीप चौहान और मेरा बेटा विशाल चौहान, इस किसी में कॉल कर सकते हो 416-318-5568 416-318-5566। अगले हफ्ते सेम टाइम पे फिर मिलेंगे, भुला चुका दी माफी, सारे प्यार भरी सत श्री अकाल।